तो आठमो चैप्टर गुलमर्ग की खिड़की से एक रात जेनु जे अपने तो पेलो प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। गुलमर्ग का भौगोलिक वातावरण कैसा है तो जवाब गुलमर्ग ऊंचाई पर पहाड़ियों से धीरा हुआ ठंडा स्थान है बीजू लेखक ने गुलमर्ग के साथ व्यक्ति को आत्मीयता बढ़ने का क्या कारण बताया है तो जवाब लेखक ने गुलमर्ग के अपार आकर्षण को उसके साथ व्यक्ति की आत्मीयता बढ़ने का कारण बताया है तो जो खिड़की के पास खड़ा लेखक बरसाती घटा को देखकर किस बात की प्रतीक्षा करने लगा तो जवाब खिड़की के पास खड़ा लेखक बरसाती घटा को देखकर इस बात की प्रतीक्षा करने लगा कि वह घटा तक पहुंचे और उसे अपने में लपेट ले चौथु तूफान के एकाएक रुक जाने पर लेखक को कैसा अनुभव हुआ तो तूफान के एकाएक रुक जाने पर लेखक को ऐसा अनुभव हुआ जैसे उसका दम घुटने लगा हो पांचव लेखक को, को किस बात का अफसोस हुआ तो मित्रों लेखक को लेखक को अफसोस हुआ कि वह बरसाती घटा उसके बराबर नहीं हो सके चट्टू लेखक ने गुलमर्ग को पग डंडियों के लिए क्या उपमा दी तो लेखक ने गुलमर्ग की पग डंडियों के लिए पतली पतली नरम बाहों की उपमा दी प्रश्न वे निम्नलिखित प्रश्नों के दो दो वाक्य में उत्तर लिखिए पहलू गुलमर्ग ऐसे विदा होते समय सैलानियों को कैसा एहसास होता है तो गुलमर्ग में रहते हुए सैलानियों को उससे गहरी आत्मीयता हो जाती है વિદા લેવાની સમજૂતીના વિડીયો અભ્યાસ અધ્યાય વિષય પ્રમાણે મટીરિયલ પરીક્ષા માટે ઉપયોગી અસાઇનમેન્ટ પરીક્ષાના પેપરની સમજૂતીના વિડીયો એકમ કસોટી ની વિડીયો આ બધું જ આપડી વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી લો ત્યાંથી ગેમ ડાઉનલોડ કરો છો ઓપન કરશો એટલે તમારો મોબાઈલ નંબર નાખજો આ પેજમાં સેન્ડ ઓટીપી કરો એટલે ચાર આંકડાનો ઓટીપી આવશે તમે નાખશો એટલે મિત્રો પેડ કોર્સમાં જુદા જુદા પેડ પ્લાન મળશે જે તમને બહુ જ ઉપયોગી થશે ખાસ કરીને ગણિત વિજ્ઞાનના પ્લાન એક્ઝામ પેપરમાં પેપરો ત્રણથી બારમાં ત્રણથી બાર ધોરણના વિડીયો એમાં વિષય પ્રમાણે તમારા વિડીયો મેળવી શકશો પાઠ વાઇઝ બીજું લેખકને ગુલમર્ગ કે દિન કો વાચાલ ક્યો કહા તો ગુલમર્ગ મેં રાત આતે હિ સબકુ ખામોશ હો જાતા હૈ दिल में सैलानियों के कारण वहां बहुत चहल पहल रहती है इसलिए लेखक ने गुलमर्ग के दिन को वाचल कहा सैलानी कब और क्यों सिहर जाते हैं तो सैलानी बर्फबारी होने पर अत्यंत ठंडक के कारण सिहर जाते जो तो लेखक की प्रतीक्षा असफल क्यों हुई तो जवाब लेखक तूफानी हवा के साथ आ रही बरसती घटा से धीर जाने की प्रतीक्षा कर रहा था लेकिन तूफान रुक जाने से घटा उस तक नहीं पहुंची इसलिए लेखक की प्रतीक्षा असफल हुई प्रश्न तरह निम्नलिखित प्रश्नों के पांच छह वाक्यों में उत्तर लिखिए पहलू लेखक ऐसा क्यों कहता है कि गुलमर्ग को कभी पूरा देखा नहीं जा सकता तो जवाब गुलमर्ग में रहकर वहां के साथ व्यक्ति की आत्मीयता बहुत गहरी हो जाती है यहां तक कि व्यक्ति अपने आप को वहां के सपाट मैदान का एक हिस्सा समझने लगता है वहाँ के जिस परिसर में व्यक्ति रहता है वह उसके भीतर समा जाता है आत्मीयता का कोई और छोर नहीं होता इसलिए लेखक को लगता है कि गुलमर्ग को कभी पूरा देखा नहीं जा सकता दिन में गुलमर्ग की शोभा का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए तो दिन में गुलमर्ग का हरा भरा रूप आंखों को मुग्ध कर देता है धरती से लेकर आकाश तक हरियाली ही हरियाली दिखाई देती है हरी घास के बीच तरह तरह के रंग बिरंगी फूल खिलते हैं वातावरण में नई नई को, कोपले फूट आती है सैलानी घुड़सवारी का आनंद लेते नजर आते हैं। हर क्षण नए अनुभव और रोमांच की सृष्टि होती है आकाश में बादलों के नन्हे नन्हे द्वीप तैरते दिखाई देते हैं। पगडंडियों भेड़ बकरियों के रेवड़ों से ढक जाती है इस तरह दिन में गुलमर्ग की शोभा देखने लायक होती है अन्य फाइनल एप से नीतिपो पीढ़ी एक ही मिल, जा, मिल जाएगा तो विद्यार्थी मित्रों यहां होती जवाब अवश्य आलिटी नहीं आ ही बराबर चलो त्रिभुज प्रकाश बादल तथा हवा के कारण गुलमर्ग दर्शन में आए रोमांच का वर्णन कीजिए तो गुलमर्ग प्रकृति की क्रीड़ा स्थली है बर्फ से ढके पहाड़ों पर सूर्य का प्रकाश सुनहली आभा प्रकट करता है आकाश से बरसते बर्फ के पारदर्शक कण प्रकाश में उज्जवल हो उठते हैं बादलों के समूह आकाश में ऐसे विचित्र है जैसे नन्हे नन्हे दीप इधर उधर भटक रहे हो सुहावनी लगने वाली हवा एकाएक तूफान का रूप ले लेती है तेज हवा के साथ बरस साथी घटाई तेजी से आगे बढ़ती है बीच बीच में बीच बीच में बिजली भी क्रोधने लगती है इस प्रकार प्रकाश बादल और हवा के कारण गुलमर्ग एक अनोखे रोमांच से भर जाता है चौथु पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए पहलू गुलमर्ग में सपने फूल बनकर उगते हैं हरियाली के आर पार लाल लाल छतों के ऊपर आकाश में तो गुलमर्ग के रंगीन फूल रंगीन और सुंदर सपनों की तरह होते हैं हरी भरी घास पर दूर दूर तक फूल ही फूल दिखाई देते हैं। लाल रंग की छतों पर भी फूल नजर आते हैं। बीजू रंगीन बिंदुओं का पूरा विस्तार एक बार सिहर जाता है और अपने को समेटने लगता है तो मौसम सुहावना था हरी घास पर बैठे रंग बिरंगी कपड़े पहने हुए तरह तरह के सैलानी सुहावने वातावरण का आनंद ले रहे थे तभी बूंदे गिरने लगी और सैलानी उठ उठकर सुरक्षित जगहों में जाने लगे पांचवा सवाल हरियाली का सपना कुहा से के फूल में बदल जाता है यह दृश्य किस समय का है प्रातः काल दोपहर सायंकाल के अर्धरात्रि तो सायंकाल छटटू उचित उपसर्ग जोड़कर उनके विरुद्धार्थी शब्द बनाइए साधारण असाधारण मान अपमान उदार अनुदार रंग बेरंग स्मृति विस्मृति बीजू उचित प्रत्यय जोड़कर विशेषण शब्द बनाइए सुरमा सुरमई बरसात बरसाती तूफान तूफानी चमक चमकदार चमकीला विस्फोट विस्फोटक त्रीयू उचित प्रत्यय जोड़कर संज्ञा बनाइए लाल लालीमा खामोश खामोशी कमजोर कमजोरी आकर्षण आकर, आकर्षक आकर्षण સાતમું વાક્ય મેં પ્રયોગ કીજે વિસ્ફોટ બમ વિસ્ફોટ હિલ ઉઠે આકર્ષણ ફૂલો આકર્ષણ રહેતા હૈ પારદર્શક ઘણા કોહરા અબારદર્શક રોમાંચક જાદુગર બળે રોમાંચક ખેલ દેખાય તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાનું સ્વાધ્ય સોલ્યુશન પૂર્ણ થાય છે જે તમે એપ્લિકેશનમાં જઈને મેળવી શકશો તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરી શકશો તો સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત